हेलो गार्डनर्स, आज मैं आपको अपने टेरेस गार्डन के रोज़ प्लांट्स की ओर लाई हूँ। देखिए कितने सारे रोजेस के बर्ड्स आए हुए हैं। इस विंटर सीजन में रोजेस की प्रूनिंग करने पर आप बहुत ही सारे बर्ड्स पा सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने अपने प्रूनिंग वाले वीडियो डाली थी, लेकिन उसमें बर्ड्स का एनहांसमेंट नहीं दिखाया था। देखिए आज कितने सारे बर्ड्स आए हुए हैं और रेगुलरली मैं अपलोड कर रही हूँ। और ये जो वीडियोस मैं अपलोड कर रही हूँ ये रोज़ेस के फ्लावर्स हैं। और आप देख सकते हैं कितने सारे रोज़ेस के बर्ड्स हुए हैं, इसीलिए इसमें रेगुलरली फ्लावरिंग होती रहती है। ये जो फ्लोजेस हैं ये सब हाइब्रिड वैरायटी के हैं। आप चाहें तो अपने गार्डन में ग्राफ्टिंग से नए नए वैरायटी के रोज़ लगा सकते हैं। और इससे अच्छा है कि आप देसी वैरायटी के रोज़ भी चुनें, क्योंकि देसी वैरायटी के रोज़ेस से आप बहुत ही सारे रेसिपीज़ बना सकते हैं। मेरा देसी रोज़ का प्लांट ये है जिसमें पिंक, रेड और वाइट कलर के रोज़ेस आते हैं। इनमें भी बर्ड्स आई हुई हैं। रेगुलरली मैं अपने वीडियोस अपलोड करती रहूँगी। मेरे चैनल को फॉलो ज़रूर करें और नए नए अपडेट्स पाते रहें। आप भी अपने गार्डन में वैरायटी वैरायटी के फूलों लगाइए और एंजॉय कीजिए। हैप्पी गार्डनिंग।